ये ऑर्डर है दराज का 25 अगस्त 2025। ये इसके शिपिंग लेवल है। ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, और फिर इसको चेक करके फिर पैक करके आपको दिखाता हूँ। ये इसमें जो इसके साथ सामान आता है वो है चार्जर है। पहले आप इसको चार्ज कर लीजिएगा, उसके बाद आप इस्तेमाल करें। अभी मैं आपको चला के भी दिखाता हूँ। मचलेन कंपनी का है, ये आप देख सकते हैं। अभी आप इसको चार्ज करके फिर चलाइएगा। अभी है चार्ज लेकिन कम होगा। अभी दराज की गाइडलाइन के मुताबिक इसको मैं पैक करूँगा।
पैकिंग कंप्लीट हो गई है। अभी इसको मैं शिपिंग लेबल लगाता हूँ और ब्रेजाइल का स्टिकर।